आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 9 रीज़न जिसकी वजह से आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग का जो प्रॉब्लम है वो आता है। फर्स्ट पे आ जाता है स्पार्क प्लग। अगर आपकी गाड़ी के जो स्पार्क प्लग हैं वो वीक होंगे या ये स्पार्क प्लग के ऊपर अक्सर कार्बन आ जाता है या प्लग के जो गैप होता है इसके अंदर अगर फ़र्क हो तो फिर भी आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम रहेगा। और अक्सर ये बैक साइड होती है स्पार्क प्लग की, यहाँ से भी शॉर्टनेस होती है। नंबर 2 पे आ जाती है इग्निशन कोयल। अगर आपकी इग्निशन कोयल का जो कनेक्टर है, जो वहाँ पे हम पंजाबी में जिसे कहते हैं ग्रिप, अगर उसके ग्रिप की कनेक्शन जो है वो ख़राब होगा तब भी मिसिंग करेगी। अगर आपकी इग्निशन कोयल शॉर्ट होगी, अक्सर गाड़ियों की इग्निशन कोयल शॉर्ट हो जाती है जिसकी वजह से मिसिंग प्रॉब्लम करती है गाड़ी। ज़्यादातर गाड़ियों के अंदर इग्निशन कोयल का भी किरदार होता है मिसिंग प्रॉब्लम है। फिर तीसरे नंबर पे आ जाते हैं इसके इंजेक्टर। अगर आपकी गाड़ी का जो इंजेक्टर हैं वो वीक हैं, वो डायरेक्ट ही सिलेंडर के ऊपर जो इसका फ्यूल है वो सप्लाई कर रहे हैं, तो आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आ सकता है। क्योंकि तीसरे नंबर पे जो इसका बड़ी मिस्टेक है या जो इसके अंदर प्रॉब्लम आता है मिसिंग का, वो इसके इंजेक्टर होते हैं। 4 नंबर पे आ जाता है इसका कंप्रेशन। अगर आपकी गाड़ी का 4 सिलेंडर गाड़ी में से अगर आपके किसी भी सिलेंडर का जो कंप्रेशन है वो वीक होगा तो आपकी गाड़ी के अंदर जो इसका स्टैंडर्ड होता है वो होता है 150। अगर 150 से नीचे इसका कंप्रेशन हुआ तो आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आ जाता है। अक्सर गाड़ियों के अंदर हमारे पास आती हैं ऐसे केसेस जिनके अंदर इसका जो गाड़ी के 4 सिलेंडर होते हैं, इनमें से किसी सिलेंडर का जो कंप्रेशन होता है वो वीक होता है जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग करती है। 5 नंबर पे आ जाता है इसका टाइमिंग। अगर आपका टाइमिंग आउट है, टाइमिंग आउट में से कोई एडवांस है या रिवर्स है, तो आपकी गाड़ी के अंदर फिर भी मिसिंग का प्रॉब्लम आ जाता है। अक्सर गाड़ी की मिसिंग के प्रॉब्लम के अंदर हम टाइमिंग बांधते हैं, तो इसका जो टाइमिंग है वो आउट बांध दें या थोड़ा सा केम और क्रैंक का जो फासला होता है या जो चक्कर होते हैं वो उसमें फ़र्क हो तब भी मिसिंग गाड़ी करती है। 6 नंबर के ऊपर आ जाते हैं इनटेक। अक्सर गाड़ियों के अंदर इनटेक वाली जगह से अगर गाड़ी हवा लेती है, हवा लेने से भी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आ सकता है और अक्सर गाड़ियों के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आता है। ये इनटेक है, इनटेक ये बोल्ट टाइट ना हो या इसके पीछे कवर होता है जिसे हम पंजाबी में जैन बोलते हैं, गैस्केट, उसका अगर वो डैमेज हो जाए या ख़राब हो जाए फिर भी मिसिंग प्रॉब्लम आता है गाड़ी के अंदर। 7 नंबर पे आ जाते हैं इसका हेड गैस्केट। अगर आपकी गाड़ी का हेड गैस्केट भी क्रॉस हो जाए, जो ऑयल और जो इसका कूलेंट की जो गैली है वो आपस में मिक्स हो जाएं, तो फिर भी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आता है। हेड गैस्केट की जलने के बाद भी गाड़ी अक्सर मिसिंग करती रहती हैं, तो इसका हेड गैस्केट का भी किरदार होता है गाड़ी की मिसिंग प्रॉब्लम में। 8 नंबर पे आ जाते हैं इसका फ्यूल फ़िल्टर। अगर आपके फ्यूल फ़िल्टर का प्रेशर कम है या आपका फ्यूल फ़िल्टर डैमेज है, ख़राब हो गया, तो फिर भी आपकी गाड़ी सुबह स्टार्टिंग में लंबा सलफ लेगी और अक्सर गाड़ियां तो स्टार्ट भी नहीं होती। तो अक्सर गाड़ियां जब ये स्टार्ट हो जाती हैं इसका प्रेशर कम होने की वजह से फ्यूल फ़िल्टर का, तो आपकी गाड़ी मिसिंग करेगी। फ्यूल फ़िल्टर भी ही मिसिंग कर सकता है। और 9 नंबर पे आ जाते हैं इसकी थ्रॉटल बॉडी। अगर आपकी थ्रॉटल बॉडी गाड़ी की क्लीन नहीं है, एक लिमिट के बाद इसके अगर इसको क्लीन ना करवाएं तो फिर भी आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये 9 रीज़न होती हैं जिसकी बुनियाद पे आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आता है। इन 9 रीज़न में से कोई भी एक मसला होगा आपकी गाड़ी के अंदर जिससे आपकी गाड़ी के अंदर मिसिंग प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो इन 9 रीज़न में से आप चेक करवाएं आप किसी टेक्नीशियन से। इंशाल्लाह इन 9 रीज़न में से आपका एक प्रॉब्लम होगा जिसकी वजह से आपकी गाड़ी का मिसिंग प्रॉब्लम होगा। इसके अलावा अगर आप कोई जानते हैं कि इसके अलावा और गाड़ी के अंदर क्या मिसिंग प्रॉब्लम आ सकता है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, साथ लगी बेल आइकन को भी प्रेस कर लें
इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंचती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।